नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। बदलिला पाणीपाग सूचना आसूची मौसुमी सांग को घूर्णिबलय प्रभाव में वर्षा आज राति 5 जिले में हेब प्रबल अति प्रबल वर्षा 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर वर्षा नहीं खोर्धा समेत 5 जिला को जारी होती येलो वार्निंग। सारा राज्य में मौसुमी दुर्बल सांग को भीषण गुड़गुड़ी सांग को ग्रीष्म ताती जारी रही बेले आसंता कालीठू बदल पाग 2 ରୁ 3 डिग्री तापमात्रा कमिबा नहीं सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र। मौसुमी सक्रिय जो राज्य में आग को भीषण वर्षार संभावना करछि पाणीपाग विभाग। विशेषकर 16, 17 और 18 राज्यर अधिकांश स्थान में भारी वर्षा नहीं एबेठू चेतावनी रखिला विभाग। नजर पकांतु कौन रही आसुथिबा मौसुमी नहीं बड़ अपडेट। यह घूर्णिबलय प्रभाव में राज्य में केते दिन पर्यंत वर्षा जारी रहिबा सह पुणी नुआ घूर्णिबलय केबे सृष्टि हेबो एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र एबे कौन नुआ रिपोर्ट जारी होइछि। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी शेयर करंतु। भारतीय पाणीपाग विभाग आसिला पुणी बड़ सूचना। मौसुमी फेरिला 17 जाए राज्य में भीषण वर्षा निस्तार नहीं। ओडिशा उपकूल में अति प्रबल वर्षा नहीं सूचना रखिला विभाग। एपटे राज्य में ताती सामान्य कमिबा नहीं सूचना दैछि विभाग। आसंता 24 घंटा पर राज्य में कमिबो तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस कमिबा नहीं पूर्वानुमान कला पाणीपाग विभाग। एपटे मौसुमी सक्रिय होबार लागिछि। वर्तमान मौसुमी सक्रिय पई पाग अनुकूल थिबा नै सूचना दैछि विभाग। एहासह पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल एवं आंध्र उपकूल वायुमंडल उपर सक्रिय रही आउ एक घूर्णिबलय जार प्रभाव में दक्षिण ओडिशा समेत आंध्र उपकूल में वर्षा जारी रही बेले आज उपकूल ओडिशार अनेक स्थान सह रायगड़ा और मालकानगिरी, कोरापुट, ढेंकानाल अंचल किछि स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा संभावना रही। गंजाम, गजपति, कोरापुट, मालकानगिरी में प्रबल वर्षा सह वज्रपात और 30 ରୁ 40 किलोमीटर घंटा प्रति पवन बहिबा नहीं सूचना रखिछि विभाग। 24 घंटिया सतर्कता सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। 5 जिले में हेब प्रबल वर्षा 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर वर्षा नहीं येलो वार्निंग दैछि विभाग। विशेषकर खोर्धा, नयागढ़, गंजाम, गजपति और कंधमाल जिला को येलो वार्निंग सह हाई अलर्ट रखिछि विभाग। एसबू जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर वर्षा सह घंटा प्रति पवन 30 ରୁ 40 किलोमीटर बहिबा नहीं सूचना रही और बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात लगी रही नहीं पाणीपाग विभाग एबे आसी बड़ सूचना। समस्त जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात जारी रही। विशेषकर बालेश्वर, मयूरभंज, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, जाजपुर, ढेंकानाल, केउंझर, देवगढ़, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा जिलार अधिकांश स्थान में घड़घड़ी सह वज्रपात सतर्कता सूचना जारी करछि पाणीपाग विभाग। 5 जिला परिवर्ते आउ 25 जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात संभावना थिबा नै पाणीपाग केन्द्र येलो वार्निंग दिया। एपटे राज्य में बढ़ुची वर्षार परिमाण। कालीठू उपकूल सह उत्तर में प्रबल वर्षा हेब। दक्षिण ओडिशार मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा और जिलार भीषण वर्षा नहीं सूचना रखिछि विभाग। एपटे केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज पई सतर्कता सूचना जारी हेबा सह केउंझर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सूचना देला पाणीपाग विभाग। आसंता काली 13 तारिख समस्त जिला को येलो वार्निंग सह चेतावनी रखिछि विभाग। आसंता 16, 17 और 18 भारी ରୁ अति भारी वर्षा नहीं एबेठू सतर्क रहिबा पई कुआ जायछि। विशेषकर उपकूल सह दक्षिण उपकूल जिलार प्राय अंचल में भारी वर्षा हेब।